हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। तो ये देखिए, हम आज ये ब्रिज, पुराना वाला ब्रिज था, इसको कटिंग करके, और ये क्रेन है, ये बड़ा वाला हाइड्रा बोलते हैं हम लोग इसको। और इस पे मैंने इसको टंगवाया है, और टंगवा करके ये पूरा डिस्कनेक्ट कर दिया कटिंग करके, और इसको नीचे उतार के रखना है। और ये मैंने फुल सेफ्टी बेल्ट वगैरह पहना है, और जिसको मैंने